प्रणाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो ये शाम का 6 बजे का टाइम है। मैं दूध लेने जा रही हूँ और आज का मौसम एकदम साफ दिखाती हूँ आपको। ये इसको हम बचपन में खूब खाते थे दोस्तों, खट्टा मीठा अल्मोड़ा चटनी बनाने के काम में भी आता है। और ये रुद्रप्रयाग का व्यू। आज मौसम सुहावना हो रखा है, बारिश के बाद बहुत ही खुशनुमा माहौल। चारों तरफ साफ साफ मौसम, धुआं एकदम हट गया है। और ये रुद्रप्रयाग सामने बद्रीनाथ वाली रोड, और ये जो पुल बन रहा है आपको दिख रहा होगा सामने, केदारनाथ वाली रोड।